अस्सलाम वालेकुम माय फ्रेंड्स, आपका भाई आज फिर आया है रेस कोर्स के घोड़ों की रेसों के पास। यहाँ पे क्रिकेट मैच भी हो रहा है और हम यहाँ पे लोगों से क्वेश्चन करेंगे। चलते हैं, चलो। अस्सलाम वालेकुम माय ब्रदर। क्या हाल है भाई? क्या कर रहे हो ब्रदर, क्या करते हो? बस टिकटॉक बनाते हैं हमारे मोटर पास। बड़े होके क्या करोगे? बड़े हो के मैं तो बिजनेसमैन बन क्या? ठेकेदार। ठेकेदार? हाँ, किस चीज जिसे का? पंजाबी में है किस चीज का बिजनेस? प्रॉपर्टी डीलर, जो Property जगह dealer। जगह लेते हैं, पार्क शार्क बनाते हैं, पूरा लेवल का अच्छा, ब्रांड है। वीआईपी करके। और आप क्या करोगे ब्रदर? मैं तो मेरा सोचा रात में सोचोगे? मेरे कहने तो सोचोगे? मैं सोचना हूं। अच्छी बात है, कोई मेरे कहने पे कोई सोच तो रहा है। मैंने कभी अच्छा मैंने कभी किसी ने पूछा नहीं था कि बड़ा होके बनना है। मैं ऐसे बात आज मैंने किसी ने पूछा, आज मैं दसांगा रात सोचना यार, तेरी मजाक समझ मैं सच्ची गाल नहीं, अच्छी बात है, मेरे कहने पे कोई तरक्की करे, मुझे भी खुशी होगी। हम वीडियो बना रहे हैं, आप लोग बुरा ना मानना, ठीक है ना? हाँ, ऐसी करी कुड़ियां अच्छा। ये भी है। अच्छा, कुछ जुगत वगैरह आती है? नहीं यार, हमारे बंदे आपको कोई जगत नहीं, साउंड सिस्टम गाना आता है? हाँ जी आता प्यारा आता है तो फिर मैं आपको माइक देता हूँ, सुना दीजिए। गोल्डन। अच्छा इधर चाची ने सिर्फ बड़ा सुनाना नहीं, नसीबों का नहीं मिल जाता। फिर चलो बस, ये भाई आप सॉन्ग सुनाएंगे। आप सब लोगों ने गौर से सुना और सब्सक्राइब लाजमी करना। मैं ढूंढने को जमाने में जब वफा निकला, मैं ढूंढने को जमाने में जब वफा निकला, पता चला के गलत लेके मैं पता निकला, मैं पता चला के गलत लेके मैं पता निकला, मैं ढूंढने को जमाने में जब वफा निकला। आ आ आ आ बहुत खूबसूरत, बहुत खूबसूरत आवाज थी। मैं तो मानता हूँ कि नीचे एक बंदा आपने बेहोश कर दी। ये कौन सी आवाज थी आपकी? ये बंदा ही बेहोश कर दी है। इतनी सुरीली आवाज के नीचे हमारा बंदा बेहोश हो गया है। क्या लगता था? इसके लिए तो 112 बुलाना पड़ेगा। चलो उठ जाओ ब्रदर, उठ जाओ, उठ जाओ। यार, इतनी सुरीली आवाज मेरी। आपको इसकी बुरी लगी तो अपनी सुना दो। 2 मच्छियां मर गई थी मेरी वजह से। अच्छा, सुबह हो गई। हमें शुगली लड़के मिले हुए, एंजॉय कर रहे हैं। टाइम मोबाइल पे आप देखो ना, आपको मोबाइल है। मैं पाकिस्तान से नहीं आ गया, लगता थे मैं पाकिस्तान में ही हो? नहीं पता चला या तू पाकिस्तान के गए नहीं था। पाकिस्तान यार, नहीं, ये तो पारे के पाकिस्तान में इधर आओ ब्रदर, किधर जा रहे हो? ये तो मेरी आवाज से ना खुश हो गया, खुश हो गया, हो चुका। मेंटली खुश हो गया। ये ब्रदर हमारा एक चला गया है, इसके साथ हम वीडियो को खत्म करते हैं। ओके, अल्लाह हाफिज, सब फॉलो करो।